अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आसमा आपकी गार्डनर दोस्त। देखिए दोस्तों, इतनी शदीद गर्मी पड़ी है कि हमारे पौधों के पत्ते जो हैं बुरी तरह बर्न हो चुके हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज सुबह से हमारे यहाँ बारिश हो रही है और अच्छी खासी माशाल्लाह खुल के बारिश बरस रही है। तो आप नीचे देख सकते अभी भी जी बादलों की गनगर्ज चल रही है और बारिश बरस रही है। देखिए जी, पौधे मेरे बारिश में कैसे बिल्कुल खिल से गए हैं, नहा के खूबसूरत हो गए हैं मेरे प्लांट्स। खूब सारी गर्द भी चढ़ी थी। बहरान रहमत में नहाने के बाद हमारे प्लांट खूब अच्छे से खुश हो चुके हैं जी। आप मेरी वीडियो को कहाँ से वॉच कर रहे हैं और आपके यहाँ मौसम कैसा है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिए।